Hi guys, this is Harshita. Welcome back to my YouTube channel. It's so long, but I am getting my first tattoo and I'm here outside the studio. मतलब मेरे साथ कोई आया नहीं है सपोर्ट के लिए, जो मतलब मेरी वीडियो बनाएगा या फोटो खींचेगा या मेरा हाथ पकड़ेगा ताकि मेरे को थोड़ा मेंटली सपोर्ट मिल जाए. तो मेरे को डर लग रहा है थोड़ा, बट देखते हैं कैसा होता है. I'll show you. You know just what you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you, my heart's more than a... Hi guys, this is Harshita. Welcome back to my YouTube channel. I know it's been so long and how are you guys doing? Hope you're doing really, really great. So the good news is I got a tattoo. I'll insert all the pictures and the video clips. And yes, I just completed one thing in my bucket list, which is to get a tattoo. Like I love tattoos and I love seeing it on people. Also, like I wanna get so many more, but I was so like afraid of like if I get a tattoo and is it gonna pain or like all these questions. So I'm going to answer them in this video. Plus I'll insert all the pictures and video from the studio and the picture of my tattoo also. So yeah, let's get straight into the video. Does it hurt? On a scale of 1 to 10, I would say it was 1. I guess for the girls, like period cramps are much worse than the tattoo pain. So girls, you're gonna be okay. And maybe it depends on the placement. Like I was telling my tattoo artist that I wanna get a tattoo here, but she suggested that it's your first time, so I would not suggest you to get it here because it's a really painful like spot. So get it somewhere like where you have more क्या कहते हैं इसको इंग्लिश में, चर्बी. मतलब बॉडी में जहाँ ज़्यादा मास है ना, उधर कम पेन होगा. लाइक इधर कम पेन होगा, मतलब पेन मेरे को तो हुआ ही नहीं सच में. मतलब मैं ये कहूँगी मेरे को पीरियड्स क्रैम्स इतने गंदे होते हैं कि ये पेन तो कुछ भी नहीं था. सिर्फ इतना पेन था कि ऐसा लग रहा था कि चीटी चल रही है आपके शरीर पर. दैट्स ऑल. आई वॉज सो स्केयर्ड लाइक बिफोर गेटिंग इट एंड आई वॉज टेलिंग माई लाइक my tattoo artist asked like before starting it. So she asked like, are you ready? I was like, no, I'm so fucking scared. And she was like, it's gonna be okay, it's not gonna be that bad. And she started it and I didn't feel that much, and she was like, are you okay? I was like, yeah. I was thinking that it's gonna be bad, but it was not bad. And the cost, so it depends on the size of the tattoo. It was just like, I guess it's 2 centimeters. So my tattoo cost me like $140. And I would say like, how did I find my tattoo artist? मेरी फ्रेंड ने बहुत सारे टैटूज करा रखे हैं, सो मैं उससे बात कर रही थी कि मतलब किधर से कराए. एंड शी वॉज लाइक कि तू, मैं 2-3 लोगों के नंबर देती हूँ. मैंने हर एक टैटू अलग अलग जगह से कराया है, तो तू उनसे बात कर एंड देन पता कर कि मतलब कितना तेरे को पड़ रहा है. तो मैंने एक बंदी से बात किया, वो मेरे को 200 समथिंग चार्ज कर रही थी एक्सक्लूडिंग टैक्स. सो आई वाज लाइक नो ब्रो, क्योंकि जिधर से मैंने नोज पियर्सिंग कराया था, नोज पियर्सिंग मैंने इधर कैनेडा आके कराया, एंड जिधर से मैंने नोज पियर्सिंग अपना कराया था मैंने उनसे बात की थी एंड देवर लाइक 150 एक्सक्लूडिंग टैक्स एंड टैक्स वगैरह मिला के. मतलब ये ऊपर नीचे हो सकता है, वो तेरे लाइक टैटू फॉन्ट पे डिपेंड करेगा. एंड भाई कैसी लैंग्वेज हो गई है मेरी, सॉरी, डोंट माइंड. तो और प्लेसमेंट पे और साइज पे डिपेंड करेगा, बट 150 से ऊपर जाएगा. तो मैंने लास्ट इस बंदी से बात किया था, हर नेम इज यनी एंड शी लाइक गेव मी द फिक्स्ड प्राइस. सो शी सेड दैट आई एम गोना चार्ज $130 एक्सक्लूडिंग टैक्स एंड शी टोल्ड मी टू मेक अ डिपॉजिट इफ आई वाना बुक एन अपॉइंटमेंट. शी टोल्ड मी टू मेक अ डिपॉजिट ऑफ 113 रुपीज
And after that, like after I got it done, she charged me like 33.9 something, including tax. So it's around $140.9 something. So I think it's यहाँ tattoos बहुत महंगा है. Of course मैं इंडिया में कराती तो इतने जितने पैसे मैंने इधर खर्च किए उसमें चार पांच tattoo हो जाते. But इधर महंगा है, but कमा भी तो अपने लिए रहे है ना. So, what should I get and where? अगर तुम लोगों को टैटू कराना है, so I think जो जिस चीज से तुम रेजोनेट कर पाते हो वो वैसा कुछ कराओ. क्योंकि अगर तुमने ऐसे ही फन में, अच्छा आज मुझे ये चीज पसंद है कि कोई कार्टून करेक्टर या कुछ भी पसंद है, आपने वो करा लिया, यू आर गोना रिग्रेट इट. सो अगर तुमने कुछ सोचा है तो उसको अच्छे से सोचो, चार पांच दिन उसको थोड़ दो कि हाँ एम आई गोना रिग्रेट इट. भाई किसी को नहीं पता है कि मतलब फ्यूचर में तुम रिग्रेट करोगे या नहीं, बट समथिंग, गेट समथिंग दैट यू आर गोइंग टू रेजोनेट विद. सो मैंने इधर गॉड फर्स्ट लिखवाया है, गॉड फर्स्ट. सो इट रेजोनेट्स विद मी एंड इट्स अ रिमाइंडर फॉर माई सेल्फ कि मतलब कुछ भी हो जाए लाइफ में फर्स्ट प्रायोरिटी गॉड को देनी है. एंड मैं भगवान में बहुत मानती हूँ, मेरा फेथ बहुत ज़्यादा है. सो मेरे लिए ये खुद का रिमाइंडर है कि मैं जब भी इसे देखूँ भगवान को याद करूँ, आई विल प्रे एंड लाइक बी ग्रेटफुल फॉर एवरीथिंग. सो दैट्स और मैंने मतलब ऐसा सोचा था मन में, एक तरह से भगवान को प्रोमिस किया था कि लाइक फर्स्ट टैटू जो होगा वो भगवान के नाम का होगा, उसके बाद चाहे मैं कुछ भी करवा लूँ. सो आई गॉट दिस वन फॉर द या. एंड वट टू बी प्रिपेयर विद बिफोर द अपॉइंटमेंट. सो ये लोग जो भी मतलब टैटू कराने जाते हैं तो उनको सजेस्ट किया जाता है कि खाना खा के जाओ, क्योंकि टैटू में जो पेन होता है वो आपकी बॉडी तभी अच्छे से सहन कर पाएगी जब आप मतलब पेट भरा होगा तुम्हारा, तुम अंदर से हेल्दी फील कर रहे होगे तो तुम पेन सह पाओगे. अगर तुम बीमार हो, अगर तुमने कुछ खाया पिया नहीं है, तुम जाओगे तुम्हें चक्कर चुक्कर आएंगे, पेन ज़्यादा होगा. तो हाँ मतलब खा पी के हाइड्रेटेड रहो एंड देन गो फॉर योर अपॉइंटमेंट. डू वी हैव टू शेव? लाइक इस एरिया में ना ज़्यादा बाल होते नहीं हैं, मतलब आई एम अ रियली हेयरी पर्सन बट इस एरिया में ज़्यादा बाल होते नहीं हैं. सो आई डिड नॉट शेव एंड शी द टैटू आर्टिस्ट ऑल्सो डिडंट शेव बिकॉज कोई बाल था ही नहीं इधर. तो शी गॉट इट डन जस्ट लाइक दैट. बट हाँ मैंने ऐसे वीडियोज और सुना है मैंने लोगों से कि मतलब शेव करके मत जाओ, क्योंकि मतलब शेव करने पर क्या होता है, तुम आधा घंटा या एक घंटा पहले भी करोगे तो तुम्हारे बम्प्स रह जाते हैं स्किन पे. तो वो टैटू आर्टिस्ट सजेस्ट करते हैं कि मतलब वो खुद ही तुम्हारा शेव कर देंगे एंड उनको उससे कोई दिक्कत नहीं है. तो जाओ एंड देन हाँ मतलब अगर ऐसे एरिया है मतलब जहाँ तुम्हें खुद शेव करने का है तो तुम अपने टैटू आर्टिस्ट से पहले बात कर लो, देन गेट इट डन. माई टैटू आर्टिस्ट वॉज रियली नाइस एंड लाइक आई गेस इट इज चीप बिकॉज मैंने इतना बड़ा बड़ा प्राइस सुना है और टैटू आर्टिस्ट से, बट चीप है नहीं ये. वैसे अगर हम कंसिडर करें कि इतने छोटे टैटू के लिए चीप तो बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव है, बट बाकी अगर मैं ऐसे कंसिडर करूँ कि बाकी मैंने जिनसे पूछा था उसके हिसाब से वो चीप था. सो इफ़ यू आर इन टोरोंटो एंड यू वॉन्ट गेट अ टैटू एंड यू वॉन्ट मी टू रिकमेंड हर, हर नेम इज़ यनी. अल लाइक इफ यू वॉन्ट If you want to get a tattoo with her, then I'll get you in contact with her. Like, I'll drop an email of her for you. Or, the address is in East York. So, like, check your location. If you are, like, nearby, then get it from her. That's all I have to say. And I'm really happy, like, getting back to vlogging. But you know, I don't really feel like vlogging. But ऐसे मतलब ये कुछ ऐसा topic था इस पर. हमेशा मैं ये बोलती थी कि मतलब मेरे से कितनी भी बकचोदी करा लो, मैं vlogs में बकचोदी कर सकती हूँ, but मैं कुछ informative videos नहीं बनाऊँगी. But पता है कितना इंसान grow कर जाता है कितने time में mentally. एक दो महीना हुआ होगा मेरे को बस वो बात बोले हुए, और जब से मैंने मतलब ऐसे YouTube छोड़ा है मैं गायब सी हो गई हूँ. तब से आई फील लाइक कि
क्या ही फायदा हो रहा है वो एंटरटेनमेंट वाली वीडियोस बना रही है, तुम्हारी बकचोदी कोई सुनने के लिए नहीं बैठा है। सो आई वांट टू ड्रॉप सम गुड कंटेंट, जहाँ मतलब कुछ पॉइंट हो वीडियो का। सो जैसे इस वीडियो का पॉइंट था कि गेट अ टैटू, और जिसको भी कराना है या मैंने कराया और उसके मेरा एक्सपीरियंस कैसा रहा। सो आई वांट टू मेक वीडियोज लाइक दिस ओनली। और जो अभी मेरे पास मतलब इतना टॉपिक्स वगैरह होता नहीं, अगर तुम्हारे पास टॉपिक्स है कैन ड्रॉप इन द कमेंट सेक्शन। एंड इंस्टा मैंने बंद कर दिया है, आई डोंट नो कब तक वो बंद रहेगा। अभी आई डोंट फील लाइक ओपनिंग इट, लाइक डीएक्टिवेट कर दिया है, टेम्परेरी डिसेबल जो करते हैं, एंड पता नहीं कब तक बंद रहेगा। सो या आई विल ड्रॉप माई ईमेल इन द डिस्क्रिप्शन इफ़ यू लाइक वांट टू get in touch with me for anything. I'll reply if it's not gonna be a silly questions, then yeah, I'll reply. And thank you so much for watching. Bye bye, see you next time.